हेलो गाइस, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया देन चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए लेटेस्ट वीडियोस हर रोज पाने के लिए। हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आपको मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे होंगे। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 2 स्ट्रोक इंजन और 4 स्ट्रोक इंजन में जो डिफरेंस होता है, बेसिकली वो किस किस बेसिस पे हम इनमें डिफरेंस करते हैं और क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि हम अगर हम याद करें तो हमें एग्जाम में कोई प्रॉब्लम नहीं आए। ठीक है, तो बेसिकली मैं आपसे डिस्कस करूंगा 10 पॉइंट्स, ठीक है, जिसको हम बोलेंगे बेसिस ऑफ कंपैरिजन। ठीक है, 2 स्ट्रोक इंजन एंड 4 स्ट्रोक इंजन में डिफरेंस करने के लिए मैंने 10 पॉइंट्स तैयार किए हैं और बेसिकली हम उन्हीं पॉइंट्स के बेसिस पे इनमें डिफरेंस को मेजर करेंगे। तो सबसे पहला डिफरेंस है हमारा पावर प्रोडक्शन। ठीक है, मतलब 2 स्ट्रोक इंजन एंड 4 स्ट्रोक इंजन दोनों में ही पावर प्रोड्यूस होती है, तो हमें पता है, बट किस प्रकार से होती है, डिफरेंस क्या है, वो अब हम इस वीडियो में देखेंगे। तो 2 स्ट्रोक इंजन में क्या होता है गाइस कि पावर इज प्रोड्यूस्ड बाय 2 स्ट्रोक ऑफ द पिस्टन। जैसा कि हमें पता है कि पिस्टन सिलेंडर में मूवमेंट करता है। सपोज ये हमारा सिलेंडर है, ठीक है, और ये हमारा पिस्टन है। ओके, तो क्या होता है कि पिस्टन का मूवमेंट होता है इस साइड से, ये होता है टॉप डेड सेंटर टीडीसी और ये होता है बॉटम डेड सेंटर बीडीसी। ठीक है, तो पिस्टन टॉप डेड सेंटर की ओर जाता है, देन वापस बॉटम डेड सेंटर की ओर जाता है। तो 2 स्ट्रोक इंजन में क्या होता है कि पिस्टन का सिर्फ 2 स्ट्रोक, मतलब 2 बार ही पिस्टन मूवमेंट करता है। फर्स्ट स्ट्रोक में बीडीसी से टीडीसी, देन टीडीसी से बीडीसी, और इस 2 स्ट्रोक में ही इनका 1 रिवॉल्यूशन हमारा फ्लाईव्हील कवर करता है, जिससे हमारा पावर प्रोड्यूस होता है। 4 स्ट्रोक इंजन में क्या होता है कि पिस्टन 4 स्ट्रोक तय करता है, मतलब ये सबसे पहले बीडीसी से टीडीसी में जाता है, देन टीडीसी से बीडीसी एंड देन अगेन टीडीसी से बीडीसी। तो इसमें 4 स्ट्रोक में हमारे पास 1 पावर प्रोड्यूस होती है। तो आप देख पा रहे होंगे और समझ गए होंगे अच्छे से कि इसमें टू बार मतलब पिस्टन को मूवमेंट करना पड़ता है और इसमें 4 बार पिस्टन को मूवमेंट करना पड़ता है। टॉर्क की बात करते हैं, सेकेंड पॉइंट इज टॉर्क। तो जो 2 स्ट्रोक इंजन होता है उसमें हम हाई टॉर्क प्रोड्यूस करते हैं, और अगर हम 4 स्ट्रोक इंजन की बात करें तो इन कंपैरिजन ऑफ द 2 स्ट्रोक इंजन इट प्रोड्यूसेस लेस टॉर्क। ओके, नाउ द थर्ड पॉइंट इज फ्लाईव्हील, कि जो फ्लाईव्हील हम 2 स्ट्रोक के इंजन और गाड़ियों में यूज करते हैं और जो 4 स्ट्रोक के इंजन गाड़ियों में यूज होते हैं, तो उनमें कंपैरिजन क्या होता है। तो जो 4 स्ट्रोक का जो हम 2 स्ट्रोक का इंजन है उसमें फ्लाईव्हील स्मॉल फ्लाईव्हील यूज करते हैं। क्यों? अब इस बात को समझना जरूरी है, क्योंकि इसमें जो फ्लाईव्हील में 2 स्ट्रोक इंजन में क्या होता है कि हमें पता है कि जो पिस्टन है वो सिर्फ 2 स्ट्रोक तय कर रहा है और 1 पावर प्रोड्यूस कर रहा है। तो मतलब इसमें क्या होता है, बैलेंस फोर्स्ड होती है, क्योंकि पिस्टन का मूवमेंट कम है तो वाइब्रेशंस कम होंगी, तो हम स्मॉल फ्लाईव्हील को यूज करते हैं। इसमें क्या होता है 4 स्ट्रोक इंजन में कि पिस्टन का मूवमेंट 4 स्ट्रोक होने के कारण से हम इसमें लार्ज व्हील को यूज करते हैं, और लार्ज व्हील इसलिए होता है क्योंकि इसमें बैलेंस फोर्स नहीं होता है। ये गाइस, इसी चीज़ को थोड़ा डायग्राम से समझ लिया जाए, डायग्राम से आप में क्लियरिटी अच्छे से आ जाएगी और हमें समझ में आ जाएगा कि 2 स्ट्रोक और 4 स्ट्रोक में बेसिकली इंजन कैसा होता है और उसमें डिफरेंस कैसा होता है। तो गाइस, जैसा कि आपको दिख रहा है कि सबसे पहले जब टॉप डेड सेंटर पे 2 स्ट्रोक इंजन की बात कर रहे हैं, तो इसमें जब टॉप डेड टीडीसी में जब पिस्टन होता है तो हमारे पास फ्यूल का जो मिक्सचर है वो इन होता है। ठीक है, इन होने के बाद इसमें क्या होता है, एक ट्रांसपोर्ट पोर्ट होता है। तो जब अब टीडीसी से जब पिस्टन डाउनवर्ड आएगा, ठीक है, नेक्स्ट डायग्राम में देखिए आप, जब पिस्टन डाउनवर्ड आया तो जो ये फ्यूल का जो चार्ज था ये ऊपर की तरफ मूव करता है, मतलब ये सिलेंडर में एंटर कर जाता है और जो बर्न गैसेज होती है वो आउट हो जाती है। तो बेसिकली इन दोनों चीज़ों में क्या हुआ कि जो हमारा क्रैंकशाफ्ट है और हम बात करें फ्लाईव्हील जो क्रैंकशाफ्ट से कनेक्ट होता है, तो इसका रोटेशन कितना हुआ, 1 रोटेशन, बिकॉज हाफ रोटेशन में क्या हुआ कि ये जो टॉप टीडीसी से बीडीसी में कवर किया, एंड जो नेक्स्ट जो हाफ स्ट्रोक है उसमें क्या हुआ कि ये बीडीसी से टीडीसी में कवर किया। तो ये था हमारा 2 स्ट्रोक इंजन का डायग्राम। अब हम देखते हैं 4 स्ट्रोक इंजन के बारे में। ठीक है, तो ये है हमारा 4 स्ट्रोक इंजन। इसमें क्या होता है कि हमें पता है कि पिस्टन 4 स्ट्रोक तय करता है, मतलब जो हमारे रोटेशन ऑफ द क्रैंकशाफ्ट है वो 4 टाइम्स होती है। तो देखिए फर्स्ट टाइम में क्या होता है कि जब पिस्टन हमारा टॉप टीडीसी से डाउनवर्ड, मतलब डाउनवर्ड यानी टीडीसी से पीडीसी की ओर जब जाता है तो फ्रेश चार्ज इनलेट वाल्व से एंटर करती है सिलेंडर में। ठीक है, इन द नेक्स्ट स्ट्रोक या फिर नेक्स्ट रिवॉल्यूशन ऑफ द फ्लाईव्हील, ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि जब हमारा पिस्टन डाउनवर्ड से अपवर्ड की ओर मूव करता है, मतलब बीडीसी से
टीडीसी की ओर जब जाता है तो हमारा फ्यूल कंप्रेस्ड होता है, एंड जो पावर स्ट्रोक होता है, जो नेक्स्ट थर्ड स्ट्रोक है, इसमें क्या होता है, स्पार्क प्लग इग्नाइट करता है फ्यूल को और फायरिंग होती है, जिससे कि यहाँ पे हीट जनरेट होती है ज़्यादा, और अगेन पिस्टन हमारा टीडीसी से बीडीसी की ओर मूव करता है, और इसी प्रकार से एग्जॉस्ट गैसेस जो हैं वो बाहर भी निकल जाती है। ठीक है, तो ये है हमारा 4 स्ट्रोक इंजन। द फोर्थ पॉइंट इज बर्निंग ऑफ चार्ज, मतलब जो फ्यूल हमारा 2 स्ट्रोक के सिलेंडर में या फिर 4 स्ट्रोक के सिलेंडर में आ रहा है, तो उसका बर्निंग किस प्रकार से हो रहा है। तो जो 2 स्ट्रोक इंजन होता है उसमें चार्ज इज पार्शियली बर्न एंड मिक्सड विद दी बर्न गैसेस, मतलब जो फर्स्ट स्ट्रोक होता है, ठीक है, इसमें जो हमारा फ्यूल कंप्रेस्ड होता है, तो इसमें कंप्रेस्ड होने के बाद जो इग्निशन होता है उसमें हमारा फ्यूल कंप्लीटली बर्न नहीं होता है, कुछ फ्यूल का पार्ट रह जाता है, और बाकी का जो पार्ट रह जाता है वो नेक्स्ट स्ट्रोक में इनलेट के साथ बर्न गैसेस के साथ मिक्स हो जाता है, क्योंकि इसका एक माइनस पॉइंट है। 4 स्ट्रोक इंजन में ऐसा नहीं होता, चार्ज इज फुल्ली बर्न्ड, इसमें कंप्लीटली चार्ज बर्न हो जाता है एंड देन आउटलेट वाल्व के द्वारा उसे स्वेप्ट आउट कर दिया जाता है। बात करते हैं इफिशियंसी की, विच इज 5th पॉइंट। तो जो 2 स्ट्रोक इंजन होते हैं वो लेस इफिशियंट होते हैं, और इसमें क्या होता है कि स्मोक ज्यादा निकलता है, मतलब धुआं, सफेद धुआं जो कि गाड़ियों में निकलता होगा, तो ये बेसिकली 2 स्ट्रोक इंजन के बारे में है। और अगर हम कंपैरिजन करें 4 स्ट्रोक की 2 स्ट्रोक से, देन इट इज मोर इफिशियंट देन 2 स्ट्रोक इंजन एंड प्रोड्यूसेस लेस स्मोक। वेट की बात कर लेते हैं, तो जैसा कि हमने पहले देखा था कि इसमें फ्लाईव्हील जो 2 स्ट्रोक इंजन में है वो स्मॉल यूज होता है, तो स्मॉल फ्लाईव्हील यूज होने के कारण से 2 स्ट्रोक इंजन का वेट क्या होता है, लाइट, एंड 4 स्ट्रोक इंजन का डेफिनेटली वो क्या होगा, हेवी होगा, क्योंकि इसमें हम लोग लार्ज फ्लाईव्हील यूज करते हैं। इंजन डिजाइन, 2 स्ट्रोक इंजन का डिजाइन सिंपल डिजाइन होता है, बिकॉज हम इसमें पोर्ट्स यूज करते हैं, ठीक है, और पोर्ट्स क्या करते हैं बेसिकली, इसको जो कि इसमें जो फ्यूल यूज हो रहा होता है 2 स्ट्रोक इंजन में, उसकी इनकमिंग एंड आउटिंग के लिए हम लोग यहाँ पे सिंपल पोर्ट्स यूज करते हैं। मतलब जैसे कि यहाँ पे एक पोर्ट होता है इनकमिंग, मतलब यहाँ पे ये देखिए इस जगह पर, मतलब यहाँ पे फ्रेश जो चार्ज है इन होता है, एंड देन आउट के लिए दूसरा पोर्ट होता है। तो बेसिकली जब पिस्टन मूव करता है अप एंड डाउन, तो उस हिसाब से चार्ज को स्वेप्ट किया जाता है, ठीक है। तो इसलिए इसका डिजाइन जो होता है इंजन का वो सिंपल होता है, बट 4 स्ट्रोक इंजन में जो डिजाइन होता है वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है। कॉम्प्लिकेटेड क्यों होता है, क्योंकि हम लोग यहाँ पे वॉल्व्स यूज करते हैं, मतलब जब हमारा जो पिस्टन होता है टॉप डेड सेंटर पे होता है, मतलब कंप्रेस कर दिया होता है, उस टाइम तो दोनों पार्ट्स क्लोज होते हैं, बट जब ये बॉटम डेड सेंटर में होता है स्टार्टिंग में, तो फ्रेश चार्ज इनलेट वॉल से इन करती है, ठीक है, एंड देन आउटलेट से जब वापस से कंप्रेस होने के बाद ये आउट हो जाती है। और ये जो वॉल्स होता है इनका जो ऑपरेशन होता है, मतलब ये किससे ऑपरेटेड होते हैं, तो इसमें चेन एंड गियर मैकेनिज्म होता है, मतलब हमें एक्स्ट्रा मैकेनिज्म इसमें प्रोवाइड करना पड़ा, तो इस कारण से इसका डिजाइन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। द नेक्स्ट पॉइंट इज थर्मल इफिशियंसी, ठीक है, तो थर्मल इफिशियंसी 2 स्ट्रोक इंजन की कम होती है इन कंपेरिजन ऑफ 4 स्ट्रोक इंजन की ज्यादा होती है। लुब्रिकेशन की बात करें तो 2 स्ट्रोक इंजन में हमें ज्यादा लुब्रिकेशन ऑयल की जरूरत होती है, और 4 स्ट्रोक इंजन में कम की जरूरत होती है। 2 स्ट्रोक में ज्यादा लुब्रिकेशन इसलिए जरूरत होती है क्योंकि इसमें जो लुब्रिकेशन ऑयल का कुछ पार्ट होता है वो फ्यूल के साथ बर्न हो जाता है, इसलिए हमें इसमें ज्यादा लुब्रिकेशन की जरूरत होती है। बात करेंगे सबसे लास्ट पॉइंट जो कि 10th नंबर का है, इसमें बेसिकली हम बात करेंगे कि इसके एग्जांपल्स क्या हैं, कि 2 स्ट्रोक इंजन को बेसिकली हम कहाँ देख सकते हैं। तो बेसिकली ये जो है शिप्स में, जो बड़े बड़े शिप्स होते हैं उनमें यूज आते हैं, मोटरसाइकिल्स में और स्कूटर्स में। आप सोच रहे होंगे कि शिप्स में हमें क्यों जरूरत होती है, क्योंकि वहां पर हमें पानी में हाई टॉर्क की आवश्यकता होती है, और जैसा कि मैंने बताया कि 2 स्ट्रोक इंजन में हाई टॉर्क प्रोड्यूस होता है, तो इसलिए हम इसको शिप्स में यूज करते हैं। और स्कूटर्स में जो बजाज के स्कूटर्स आते हैं उनमें भी इंजन यूज होता है। 4 स्ट्रोक इंजन बेसिकली जो बड़े बड़े ट्रक्स होते हैं उनमें, कार्स में, लग्जरी कार्स में, क्योंकि हमें वहाँ पे एफिशिएंसी को ज़्यादा मैटर देना होता है, तो इसमें एफिशिएंसी ज़्यादा होती है, तो इसलिए बेसिकली हम 4 स्ट्रोक इंजन को यूज़ करते हैं। तो गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा देन प्लीज़ लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया देन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते रहिए। थैंक यू फ्रेंड्स।